Hello class, you all are welcome in Unix and Shell programming session. Now in Unix and Shell programming, today we show some links. Two types of links are there, hard link and soft link. Now let us see link. So what is the link? First of all, link is something different as a copy. Copy and paste and link both are different thing. कॉपी एंड पेस्ट में क्या होता है, वेन यू कॉपी सम फाइल एंड पेस्ट देन इट विल क्रिएट सम अनदर फाइल, बट इफ यू कैन चेंज और एडिट वन फाइल देन इट इज नॉट इफेक्टेड टू द सेकेंड फाइल अनदर फाइल, बट इन लिंक वेन यू एडिट सम वन फाइल एंड इट विल अफेक्टेड टू द सेकेंड फाइल लिंक फाइल. ओके, नाउ व्हाट इज अ लिंक? लिंक इज वन काइंड ऑफ पॉइंटर फाइल इन अ यूनिक्स. लाइक अ पॉइंटर एनी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, लिंक्स आर पॉइंटर्स इन द यूनिक्स. इट इज पॉइंटेड टू अ फाइल्स और अ डायरेक्टरी. नाउ क्रिएटिंग अ लिंक इज अ काइंड ऑफ अ शॉर्टकट टू एक्सेस अ फाइल एंड लिंक अलाउ मोर देन वन फाइल नेम रिफर टू द सेम फाइल. नाउ अ डायरेक्टरी एंट्री कैन हैव एन आईनोड विच इज अ पॉइंटिंग टू द अनदर फाइल. There are two types of links are there, hard link and soft link. There is only one command ln which create a link. Yes, so first of all, as I told you, link, what is a link? Two types of links are there, hard link and soft link, but link means one kind of pointer file. If you can create one file and link to the another file, then if you can change in one file, same effect will be possible into the second file as well. Fine. Yes, now let us see hard link. When you create a link, then that link is behave when your source link is moved or removed. मतलब source files आप move करोगे या remove करोगे तो वो link जो वो different behave करेगी. ठीक है. Now hard link is what? Hard link is a refer to the source even if move or remove. When hard link is made, the inode numbers, yes, inode numbers is the same when two file pointers. Fine. That means when you create a hard link, then one original file is there and another is link file. Both the file contain the same inode number. That means from the inode number, you get the information about the link file or not. Fine. Yes. Now each hard link file is assigned the same inode value as the original. So therefore, they reference the same physical file location. Fine. Now the hard links are more flexible and remain link even if the original or link file are moved throughout the file system. Now how to know the link is there or not? When you are using ls-l command, then it will show you the link in the link column. Yes, then if you can remove any link, just reduce link count and it just use rm command for remove the link. Yes, now we cannot create a hard link for a directory and we have to avoid the recursive loops. Yes, directory की link नहीं कर सकते, but बहुत सारी file को एक directory में link दे सकते, एक directory का दूसरे directory में link नहीं कर सकते, पर बहुत सारी file को हम directory में link कर सकते. ठीक है. Now if the original file is removed, then the link will still show the content of the file. Yes, that means कि if you can create one file and you can create another file which is linked with that first file. So when you create the original file, then and then only the next link file will be show you the content. Fine, all of you. That is the hard link. Yes, now symbolic link or the soft link. Now symbolic link is a special type of file which does not contain a information of the file. It contain the path of the file. Yes, and the path may be a relative or absolute, and the symbolic link cannot be updated. Now a symbolic link is similar to the file shortcut. Yes, now each soft link file contains separate inode value and that point to the original file. Yes, now similar to the hard link, any changes to the data in either file is reflected in another. Now for example, कि एक फाइल आपने बनाई है और वो आप लिंक कर रहे हो दूसरे में, तो जो दूसरी एक फाइल का जो आप कंटेंट एडिट करते हो तो वो तुरंत ही रिफ्लेक्ट होता है दूसरी फाइल में. दैट इज अ लिंक. नाउ सॉफ्ट लिंक कैन बी लिंक अक्रॉस अ डिफरेंट फाइल सिस्टम एंड इफ ओरिजिनल फाइल इज डिलीटेड और मूव, द सॉफ्ट लिंक विल नॉट वर्क करेक्टली. यस, बिकॉज हार्ड लिंक में क्या होता है, हार्ड लिंक क्रिएट
of different link file with the all content, but the soft link create the file with the path only. Fine, that means के hard link में अगर आप file remove करोगे तो दूसरी file की content आप देख पाओगे. Yes, दूसरी file में उसका कोई effect नहीं होगा. Edit करोगे तो effect होगा, पर remove करोगे तो दूसरी file भी remove नहीं हो जाएगी. बट सिंबॉलिक लिंक में क्या हो जाएगा, आपकी जो लिंक वाली फाइल है वो आप रिमूव कर रहे हो और मूव कर रहे हो, तो सॉफ्ट लिंक प्रॉपरली वर्क नहीं करेगी, दूसरी फाइल प्रॉपरली वर्क नहीं करेगी. यस, बिकॉज द सॉफ्ट लिंक कंटेंट द पाथ फॉर द ओरिजिनल फाइल, नॉट द कंटेंट फॉर द ओरिजिनल फाइल. ओके, नाउ फॉर रिमूविंग द सॉफ्ट लिंक डजंट इफेक्ट एनीथिंग, बट इट्स रिमूविंग द ओरिजिनल फाइल, द लिंक बिकम्स द डैंग लिंक. That means it's point to the non-existing files. Yes. Now soft link can create a link to a directory as well. Yes. Hard link में आप एक directory को दूसरे directory में link नहीं कर सकते, पर soft link में वो चीज कर सकते हो. Fine. Now link can be confirmed. आपको check करना है कि link हुई कि नहीं. Then you can check the inode number. Yes. अगर दो file, तीन file, चार file का inode number same है, that means वो file एक दूसरे के साथ link है. Now how to show the inode number and how to get confirm about this के link हुई है कि नहीं, so you can use li. That means you can check the inode number. Yes, मैंने already आपको last session में सिखाया था कि आपको inode number check करने के लिए i option use करना है l के साथ, ls के साथ. So you can use ls. Li, that is the inode, and the same inode number for a link file. अगर same inode number है, that means वो file एक दूसरे के साथ link है. So are you getting? There are two types of links are there, hard link and soft link. Hard link और soft link में main difference क्या है? Hard link में अगर आप कोई भी file create करते हो तो वो पूरी दूसरी file की link के साथ पूरी content भी link कर देता है. अगर एक file में आप edit करोगे तो दूसरी file में भी आप edit जो भी करोगे वो रिफ्लेक्शन होगा. बट इन द सॉफ्ट लिंक इट विल जस्ट क्रिएट द पाथ. यस, इट विल जस्ट कॉपी द पाथ. फाइन, तो अगर आप एक फाइल में कुछ भी चेंजेस करोगे, रिमूव करोगे, मूव करोगे, तो सॉफ्ट लिंक में क्या होगा, आपको उसको एक्सेस करने के लिए सम प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है. इट इज ओनली इन द सॉफ्ट लिंक. यस, नाउ हाउ टू क्रिएट द लिंक, देयर इज अ कमांड that is ln. ln is command which is used to create the hard link and soft link both. But hard link के लिए सिर्फ ln use करना है और soft link के लिए आपको ln minus s. Yes, ln minus s use करना है. Fine. Now file is linked with this ln command. आप ln command के file को link कर सकते हैं. And this ln command take two file name as an argument. ln command file का argument कितने लेगा? दो. टू आर्ग्यूमेंट्स लेता है फाइल का. ठीक है, फॉर एग्जाम्पल सी ओवर हियर, दिस इज योर प्रॉम्प्ट एंड इट इज अ डिफॉल्ट प्रॉम्प्ट. नाउ ln, ln के साथ दिस इज माई सोर्स फाइल emp.lst जो ऑलरेडी मेरे पास है. नाउ आई वॉन्ट टू क्रिएट वन मोर फाइल, दैट इज एम्प्लॉई. द सेकेंड इज द डेस्टिनेशन फाइल एंड इट डज नॉट एग्जिस्ट. ऑलवेज याद रखना, ये फाइल अवेलेबल नहीं होनी चाहिए, वो आप नहीं ही बनाओगे. फाइन, या आप नई फाइल क्रिएट करोगे तो दिस इज माई सोर्स फाइल एंड दिस इज माई डेस्टिनेशन फाइल. ये मेरे पास ऑलरेडी है, उसको मुझे जो न्यू फाइल बन रही है उसके साथ लिंक करना है. सो आई कैन यूज ln. यस, नाउ हाउ टू चेक कि लिंक हुई कि नहीं. सो विद यूजिंग द ls माइनस li कमांड टू शो द बोथ हैव द सेम inode नंबर. सो हाउ टू यूज, फॉर एग्जाम्पल ls माइनस li. नाउ ls माइनस li से मैं आईनोड नंबर चेक करूंगी, पर उसके लिए पहले मुझे ln कमांड से दोनों को लिंक करना पड़ेगा. ओरिजिनल फाइल को नई फाइल के साथ मैंने लिंक किया विद द ln एंड नाउ आई विल चेक ls माइनस li एंड द बोथ द फाइल नेम एंड द प्रेस एंटर. व्हेन यू आई प्रेस द एंटर इट विल गिव मी द आईनोड फर्स्ट. नाउ चेक इट ओवर हियर, द बोथ फाइल हैव द सेम आईनोड नंबर. यस, द बोथ फाइल हैव द सेम आईनोड नंबर. एंड सेकंड थिंग इज दिस इज द लिंक. नॉर्मली हमने ls माइनस l किया था तो यहाँ पे लिंक में वन दिखा रहा था, बट अभी ये जो दो फाइल आप देख रहे हो ना, यस, यहाँ ये दो फाइल में क्या होगा, बोथ द फाइल हैव द सेम लिंक, बट दैट इज अ टू. दिस इज अ emp.lst एंड दिस इज द इट इज द एम्प्लॉई. फाइन, यस, ऑल ऑफ यू, ये फाइल कौन सी होगी? एम्प्लॉई. ये फाइल कौन सी होगी? एम्प्लॉई. ओके, यस. So this both file have the same inode number. कैसे पता चला? ls minus li से. और कैसे हुआ? With the ln. Yes, so ln command is used to create the link. Yes, now for example if you can create a multiple file and you can link with that multiple file with
वन डायरेक्टरी. सो ऑलवेज रिमेम्बर दिस पॉइंट कि आपका जो डेस्टिनेशन फाइल का नेम है वो क्या होना चाहिए, डायरेक्टरी का नाम. डेस्टिनेशन फाइल का नेम क्या होना चाहिए, डायरेक्टरी का नाम होना चाहिए. सो ओवर हियर आई कैन यूज एलन एंड द नेम ऑफ द फाइल चैप्टर स्टार. यस, जितनी भी मेरे CHAPE से स्टार्ट होती है वो सारी फाइल्स को मुझे लिंक करना है BCA फाइल नाम की डायरेक्टरी में. किसके अंदर लिंक करना है, BCA फाइल नाम की डायरेक्टरी. तो आप मल्टीपल फाइल को एक डायरेक्टरी में लिंक कर सकते हो फाइल. बट द रिमेम्बर वन थिंग, द डेस्टिनेशन फाइल नेम मस्ट बी अ डायरेक्टरी. ओके, नाउ हाउ कैन यू रिमूव दिस. रिमूव, इफ यू वॉन्ट टू रिमूव द लिंक देन यू कैन यूज RM. जैसे हम फाइल को रिमूव करते हैं उसी तरह से RM करके आप पर्टिकुलर फाइल डिलीट करना चाहते हो तो ये पर्टिकुलर फाइल और लिंक आप दोनों चीज रिमूव कर सकते हो. फाइन ऑल ऑफ यू. नाउ दिस इज द हार्ड लिंक. नाउ सॉफ्ट लिंक. सॉफ्ट लिंक में क्या करना है, वेन यू कैन यूज S ऑप्शन विद द LN. LN के साथ आप जब S ऑप्शन यूज कर रहे हो दैट मीन्स इट क्रिएट द सिम्बोलिक लिंक. इट विल क्रिएट द सिम्बोलिक लिंक. नाउ LN माइनस L एंड आई कैन गिव द टू फाइल नेम ओवर हियर. emp.lsc दिस इज माई ओरिजिनल फाइल नेम. सोर्स इज माई सोर्स. यस, तो ये मेरी ओरिजिनल फाइल नेम है. दिस इज माई डेस्टिनेशन फाइल. और ये फाइल ऑलवेज क्या होनी चाहिए, ऑलरेडी क्रिएटेड नहीं होनी चाहिए, नई फाइल होनी चाहिए. सो दिस इज माई न्यू फाइल emp.sym दैट इज सिम्बोलिक. फाइन, नाउ टू चेक द सिम्बोलिक लिंक. हमें हार्ड लिंक में तो मैंने बता दिया आपको कि हार्ड लिंक में क्या होना चाहिए, आईनोड नंबर सेम होना चाहिए और लिंक में मुझे 2 दिखाने चाहिए, 3 दिखाने चाहिए, 4 दिखाने चाहिए इंस्टेड ऑफ 1. तो वो मेरी हार्ड लिंक क्रिएट हो गई. सॉफ्ट लिंक में क्या होगा, सॉफ्ट लिंक में आपको ऑलवेज आईनोड नंबर तो सेम दिखाएगा बट एक सिम्बॉल भी दिखाता है. देखो ध्यान से. यस, मैंने लिख लिया ls-li एंड emp.lst. यस, sym, सॉरी दूसरी. फाइन, नाउ सी ओवर हियर द आउटपुट कंटेन द सेम आईनोड नंबर. यस, आउटपुट कंटेन द सेम आईनोड नंबर. सेकेंडरी थिंग, ये ओरिजिनल फाइल है तो ओरिजिनल फाइल तो ऐसी ही रहेगी पर जो फाइल को लिंक की है वो फाइल का लिंक आपको इधर एरो और ईएमपी ऐसा दिखाएगा. यस, दैट मीन्स कि ये आपकी डेस्टिनेशन फाइल को ये फाइल के साथ लिंक की है तो सिम्बॉलिक मतलब वो सिम्बॉल दिखाएगा आउटपुट में. तो आपको ऐसे सिम्बॉल से पता चलेगा कि ये मेरी सिम्बॉलिक लिंक है. थर्ड वन, यहाँ पे लिंक में कोई चेंजेस नहीं होता है सिम्बॉलिक लिंक में बट सिम्बॉलिक लिंक इज अ वन काइंड ऑफ टाइप्स ऑफ डायरेक्टरी. दैट इज जैसे कि रेगुलर फाइल्स है, डायरेक्टरी फाइल है, डिवाइस फाइल है, वैसे ये सिम्बॉलिक फाइल है. सो इंस्टेड ऑफ डैश ओवर हियर शो मी द वन. अगर रेगुलर फाइल है तो इट शो मी डैश, अगर डायरेक्टरी है तो इट शो मी डी और सिम्बॉलिक फाइल है तो इट शो मी वन. ऑलवेज रिमेम्बर दिस पॉइंट. अगर ये हार्ड लिंक है तो यहाँ पे 2 दिखाएगा, 3 दिखाएगा, 4 दिखाएगा और यहाँ पे आईनोड नंबर सेम दिखाएगा, बस इतना. बट सिम्बॉलिक लिंक है दैट मीन्स इट विल शो यू द आईनोड नंबर सेम एज वेल एज द सिम्बॉल, द डिफरेंट सिम्बॉल. जो ओरिजिनल फाइल है वो लिंक है सिम्बॉलिक फाइल के साथ तो वो सिम्बॉल मुझे यहाँ पे दिखा रहा है. दैट इज द सिम्बॉलिक लिंक. एंड द थर्ड इज, यहाँ पे आपको डैश की जगह पे क्या दिखेगा, 1. इट विल शो यू द सिम्बॉलिक फाइल टाइप. ओके ऑल ऑफ यू. यस, सो व्हाट इज द लिंक, आर यू गेटिंग दिस. कि लिंक क्या है, एक तो फाइल पॉइंटर है जो आपकी फाइल के साथ कनेक्ट हो जाता है. आप अगर कोई भी एक फाइल को लिंक कर रहे हो दूसरी फाइल में तो आप पर्टिकुलर एक फाइल में जो भी चेंजेस करोगे, एडिटिंग करोगे, उसका रिफ्लेक्शन दूसरी फाइल में आएगा ही. टाइप्स ऑफ लिंक आता है हार्ड लिंक एंड सॉफ्ट लिंक. सॉफ्ट लिंक को आप सिम्बॉलिक लिंक बोल सकते हो. यस, दोनों में क्या डिफरेंस है, हार्ड लिंक में क्या होगा, इट विल क्रिएट अ लिंक एंड इट विल क्रिएट सम डिफरेंट फाइल विद ऑल द कंटेंट विद द ओरिजिनल फाइल. ओके, आपकी जो ओरिजिनल फाइल है उसकी सारी कंटेंट भी दूसरी फाइल में चली जाएगी. सेकेंड थिंग, कि जब भी आप कोई फाइल बनाते हो वो फाइल जब लिंक करते हो तो आप पर्टिकुलर फाइल में जो भी चेंजेस करते हो वो दूसरी लिंक फाइल में रिफ्लेक्ट होगा. फाइन, थर्ड थिंग, अगर आपने ओरिजिनल फाइल को रिमूव कर दी तो भी आपकी जो लिंक वाली फाइल है वो एज इट इज. आर यू गेटिंग दिस लिंक. ओके, देन नेक्स्ट वन इज सॉफ्ट लिंक. सॉफ्ट लिंक मतलब दोनों में डिफरेंस क्या है, वो ही मेन है कि हार्ड लिंक में पूरी फाइल की कंटेंट भी रहती है, इसके अंदर जो लिंक होती है दैट इज ओनली द पाथ. दैट मीन्स यू कैन रिमूव और मूव द ओरिजिनल फाइल. आप ओरिजिनल फाइल को कोई भी जगह पे रिमूव कर रहे हो, मूव कर रहे हो, तो क्या होगा, वो नॉन एग्जिस्टेंस दिखाएगा. मतलब आप उसको एक्सेस करोगे तब प्रॉब्लम क्रिएट हो सकता है.
देन हर्डलिंग में सिर्फ आप एल एन कमांड से हर्डलिंग क्रिएट कर सकते हो. देर आर टू डिफरेंट आर्ग्यूमेंट, टू डिफरेंट फाइल नेम, एंड दैट इज सोर्स इज माई ओरिजिनल फाइल. डेस्टिनेशन मतलब कि वो एक नई फाइल ही होनी चाहिए, और आपकी लिंक हुई कि नहीं वो चेक करने के लिए मुझे क्या यूज करना है, एल आई. एल एस के साथ क्या यूज करना है, एल आई. सो अगर आईनोड नंबर सेम होगा और लिंक में आपको यहाँ पे वन की जगह पे टू थ्री फोर दिखाएगा, दैट मीन्स इट इज अ लिंक. यस, हर लिंक क्रिएट हो गई. देन सॉफ्ट लिंक के लिए आपको क्या यूज करना है, एल एन माइनस एस. एंड सॉफ्ट लिंक आपको कैसे दिखाएगा, सॉफ्ट लिंक आपको दिखाएगा यहाँ पे आईनोड नंबर तो सेम, बट सेकेंडरी थिंग आपको यहाँ पे सिंबॉल दिखाएगा, सिंबॉलिक कि आपने जो सॉफ्ट लिंक बनाई है वो ओरिजिनल के साथ लिंक है. एंड थर्ड, सॉफ्ट लिंक इज अ वन काइंड ऑफ टाइप ऑफ फाइल, दैट इज अ रेगुलर डिवाइस फाइल है, रेगुलर फाइल है, डिवाइस फाइल है, डायरेक्टरी फाइल है, उसी तरह सिंबॉलिक फाइल है. सो इंस्टेड ऑफ डैश ओवर हियर यू शो द वन. यस, यहाँ पे क्या दिखाई देगा, वन. तो आप इससे सिंबॉलिक लिंक पता चलता है. नाउ कॉपी एंड लिंक, ये दोनों में डिफरेंस क्या है. कॉपी में मैंने बोला कि अगर आपने ए वन को ए टू में कॉपी किया, फिर ए वन को आप डिलीट करते हो, ए वन में कुछ चेंजेस करते हो, तो उसका कोई भी रिफ्लेक्शन ए टू में नहीं जाएगा. बट वेन यू क्रिएट अ लिंक ए वन टू ए टू, ए वन को ए टू में लिंक कर रहे हो, तो डिफरेंस क्या होगा, ए वन में कुछ भी चेंजेस करोगे तुरंत उसका रिफ्लेक्शन ए टू में जाएगा. दैट इज द डिफरेंस बिटवीन कॉपी एंड लिंक. So are you getting all of you? समझ में आया ये? Fine? Okay.